अनबॉक्सिंग वीवो V29 स्मार्टफोन। आज की इस वीडियो में आपको अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूँ, साथ में स्पेसिफिकेशन, लॉन्च डेट, क्या प्राइस रहने वाला है। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना एंड सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, कैसा लुक देखने के लिए मिल जाता है। बॉक्स कंटेंट में ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है, डॉक्यूमेंटेशन मिल जाते हैं। वीवो V29 के आजकल कोई रीड नहीं करता। साथ में USB की टाइप सी डाटा केबल के साथ में एक हेडफोन मिल जाती है। इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट दिखलाई है इस बार हमें वीवो ने, क्योंकि वीवो बहुत सारे स्मार्टफोन में चेंजेस करता है, इम्प्रूवमेंट भी दिखाता है। नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे एक फास्ट एडाप्टर मिल जाता है वीवो का, जो कि बहुत ही जल्दी यानी कि 15 से 20 मिनट के अंदर स्मार्टफोन को चार्ज करेगा। एंड उसके बाद में हमें एक डोंगल मिल जाता है, जो कि दोस्तों एक टाइप सी वाला रहने वाला है। बस तो दोस्तों स्मार्टफोन के बात कर लेते हैं, स्मार्टफोन की डिस्प्ले से बात से सबसे पहले एंड क्या फीचर्स मिलने वाला है, क्या प्राइस रहने वाला है। साथ ही साथ में वीडियो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आप इसी स्मार्टफोन का वेट कर रहे हो। वीवो V29 स्मार्टफोन का प्राइस, स्मार्टफोन की सबसे पहले डिस्प्ले की पार्ट से बात करते वाले हैं, लुक भी दिखाने वाला हूँ कैसा मिल जाता है। वीडियो को एंड तक देखते रहिए। 6.73 इंचज़ का यहाँ पे AMOLED डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। जो फ्रंट में दोस्तों यहाँ पे कैमरा दिया है दोस्तों, वो भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि इस बार हमें बहुत तरीके से यहाँ पे इम्प्रूवमेंट दिखाया है कैमरे को लेकर, क्योंकि 32 मेगापिक्सल का एक कैमरा मिल जाता है फ्रंट कैमरा। और जो स्मार्टफोन का परफॉर्मेंस लेवल काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखाया है। एंड बहुत सारे स्मार्टफोन में चेंजेस करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती है, बट स्मार्टफोन जो रहता है, चाहे अपनी वीवो हो चाहे बहुत सारी कंपनी हो, बट उसमें कोई दिक्कत नहीं रहती है। एंड सभी का स्मार्टफोन बहुत अच्छा रहता है। एंड उसी को देखकर बहुत सारे जो कंपनी होते हैं, बहुत सारे स्मार्टफोन अच्छी रहते हैं। एंड 120 का हार्ट रेट इसमें मिल जाता है। एंड रिफ्रेश रेट काफ़ी ज़्यादा फास्ट रहने वाला है, स्मूथ एंड कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाला है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, 46 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो कि स्मार्टफोन में यूज करने के लिए बेटर क्वालिटी की मिल जाएगी। एंड इस स्मार्टफोन में दोस्तों एक प्रोसेसर रहने वाला है, वो कि 5G रहने वाला है, जो कि सबसे अलग एक डायमेंसिटी वाला, यानी कि मीडियाटेक डायमेंसिटी का 7020 वाला एक चिपसेट इस फ़ोन के अंदर वो प्रोवाइड कराया जाता है। एंड बहुत सारे चीज़ों को अपने मैनेज करे स्मार्टफोन, जो कि अगस्त में ही लॉन्च होने वाला है इसी महीने में। और इस फ़ोन के अंदर 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप एंड LED+ मिल जाती है। एंड काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस बैटरी वगैरह मिल जाती है, कोई भी इशू नहीं रहने वाला है। एंड बहुत ही सस्ता स्मार्टफोन भी आपको मिल जाता है, यानी कि 18,000 के अंडर में स्मार्टफोन का प्राइस, 20,000 के अंडर में